गाड़ी में सबसे ज़्यादा चुभने वाली आवाज़ और इरिटेट करने वाली आवाज़ होती है साइलेंसर की, जो कि स्पोर्ट कार की तरह आवाज़ करता है। तो इसमें भी i10 है और इसमें भी ऐसी आवाज़ आ रही है, बहुत फुर फुर फुर, बहुत स्पोर्ट कार की आवाज़ आ रही है। डायरेक्ट इंजन से नॉइज़ आ रहा है, क्योंकि जब इंजन यहाँ से एग्जॉस्ट गैस के रास्ते से बाहर फेंकता है, तो उसमें कहीं से ये मफलर हो गया, कैटालिटिक कन्वर्टर हो गया, और ये सेकंड वाला मफलर हो गया। अगर इनमें कहीं भी अगर कहीं पे कट लगा हुआ है या फिर साइलेंसर लीकेज हो गया, तो स्पोर्ट कार की तरह की आवाज़ करती है, भोमो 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 की आवाज़। ये इसमें ये देखिए यहाँ पे होल है, तो ये वाला होल यहाँ से फर्र की आवाज़ कर रहा है, बहुत तेज़ फरफराट की आवाज़ कर रहा है और बहुत ही इंजन नॉइज साउंड आ रहा है। तो हम इस वाले साइलेंसर को पूरा हमें चेंज करना पड़ेगा। हम वेल्डिंग करेंगे इसको, देखो किसी ने वेल्डिंग करा हुआ है, और हम वेल्डिंग करेंगे कुछ दिन चलेगा फिर टूट जाएगा, क्योंकि इसके अंदर जो कैटालिटिक कन्वर्टर होता है, कैटालिटिक कन्वर्टर क्या होता है कि जो हानिकारक गैसेस होते हैं उनको पानी में और इसमें बदल देता है, तो पानी यहाँ पे अटकता है और इसकी वजह से ख़राब हो जाता है, पूरा ख़राब हो गया। तो हम इसको पूरा करेंगे चेंज।